अस्सलाम वालेकुम सही पर वसेब दा जिला भावलपुर दा भाईजान तो आखा देसी अखाड़ा इंशाअल्लाह खोले आज तुम्हारी मुलाकात करवे सो 9 साल पुराना बंदा जरा मेरे अखाड़े च काम करेंदा रह गए पलवानी करेंदा रह गए कुश्तियाँ शुश्तियाँ खेलता रह गए जवान 9 साल बाद जिमें ही मैं वीडियो छोड़े मी भाईजान ने चेक किते वो दोबारा ज्वाइन करने किते आ गए कि भाईजान आखने सही मुझे थी 9 साल उन्होंने थी गए इंशाअल्लाह तारी उन्होंने मुलाकात करवेने उन्होंने नाल ते शादी कर के दाने शादी तो बाद होने दोबारा ज्वाइन करने किते तारी उन्होंने नाल मुलाकात करने आओ सही तारी मुलाकात करवाओ। अस्सलाम वालेकुम जनाब भाईजान क्या हाल है ठीक ठाक है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह से ठीक ठाक है अब्बा दास सुनाओ सियात सियात तुम्हें वधी है कोई कमजोरी समझोरी तक है कोई सीना है देख गिनो सही माशाल्लाह ठीक है बिल्कुल फिट वधे माशाल्लाह बिल्कुल बिल्कुल से नजरदा पे बिया से दसो कोई ग्रामा को कोई के 9 साल पहले किने आवे ते हुन 9 साल पहले तो बा माशाल्लाह फिटा से सही हुन जरा नजर एक डोन थी गए शादी भी थी गई है आखिर 2-4 बाल भी हैं बंदा मेहनत भी करने वाल मुशक्कत ही कटने दरी और दरी हुन उस्ताद होनी आ गए हुन वालूंगा बाल वे तो आपा को चौकी देर लगदी है।